हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल पीपी टेक्स में। दोस्तों आज की न्यू अपडेट आप देख सकते हैं। दिल्ली हाई कोर्ट DH 2023 पर्सनल असिस्टेंट स्टेज 1 इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। अगर दोस्तों अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों बहुत सारे तरीके से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप कुछ समस्या आपको आती है कमेंट उसको कमेंट कर सकते हैं। साथ के साथ जो आपको डिटेल बताई जाएगी उसके अनुसार अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से भी हाल ही में एक नोटिस जारी हुआ है। तो उसमें बता दिया गया है कि जो एग्ज़ाम टाइपिंग टेस्ट है वो दोस्तों कौन सी डेट में है और एक का जो सेंटर है वो आपको कहाँ पर दे दिया गया है। टाइमिंग, डेट और सेंटर सभी चीज़ आपको बताई जाएगी पर्सनल वीडियो के माध्यम से। तो लास्ट वीडियो बन रही है और पूरी देखिए पूरी जानकारी। आपको एडमिट कार्ड निकालने में डाउट समस्या आती है तो वही कमेंट कर सकते हैं। तो फुल प्रोसेस आपको सामने वीडियो बताई जाएगी। तो लास्ट वीडियो बन रही है और देखिए पूरा प्रोसेस। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं आज की डेट में दोस्तों नोटिस आया हुआ है ये NT की तरफ से, जो आपके इसमें बताया गया है कंडक्ट पर्सनल असिस्टेंट ओपन एग्जामिनेशन 2023 दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से दोस्तों ये नोटिस जारी हो गया है कि आपको जो पर्सनल असिस्टेंट के लिए पोस्ट के लिए आपने फॉर्म फिल किया हुआ था, रिजल्ट भी आ गया है। और जो ये नोटिस जारी किया गया है अभी टाइपिंग टेस्ट के लिए नोटिस जारी हुआ है। ये नोटिस दोस्तों आया हुआ था, ये आपका जनवरी फरवरी मार्च यानी मार्च में आपका ये जारी कर दिया गया था। आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों ये रही डेट। अब जो मेन मुद्दे बात करते हैं स्टेज 1 इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट क्वालिफिकेशन स्टेज के लिए, यहाँ पर ये पर्सनल असिस्टेंट के लिए नोटिस आया हुआ है। थोड़ा नीचे आएंगे तो दोस्तों जो बेसिक डिटेल आप यहाँ पर जान लीजिए। CL नंबर 1 पोस्ट दोस्तों यहाँ पर दे रखी है पर्सनल असिस्टेंट यानी PA की वैकेंसी दोस्तों यहाँ पर दी गई है। इसके अनुसार ही आपका जो स्टेज 1 इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट है वो आपको किस तारीख में दिया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं 8 तारीख में यानी 8 अक्टूबर में आपका यहाँ पर ये डेट दी गई है। इसके अनुसार ये आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। अब दोस्तों एग्ज़ाम सेंटर की बात करते हैं। एग्ज़ाम सेंटर है दोस्तों यहाँ दे रखा आपका नोएडा में आपको दोस्तों जाना होगा। जब आपके एडमिट कार्ड जारी होगा उसके अनुसार यहाँ पर आपको पहुँचना होगा टाइमिंग के अनुसार ही, जब आपका टाइपिंग टेस्ट आपको देना है। तो दोस्तों बेस थोड़ा नीचे डिटेल दी गई है आपको, यहाँ पर इस न्यूज़ को पढ़ लीजिए। द डिटेल ऑफ सेंटर टाइमिंग एंड शिफ्ट एग्जामिनेशन सेल वीडियो एडमिट कार्ड। तो दोस्तों इस लिंक पर आपको बताया गया है कि आपको जो नोटिस में सेंटर, डेट इसमें दी गई है और जो इसमें टाइमिंग होगी जो शिफ्ट होगी वो आपको एडमिट कार्ड में जारी कर दी जाएगी। अब अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कहाँ करना चाहते हैं उसके बारे में जान लीजिए। आपको उसको लिंक दिखा देते हैं। तो सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप टेलीग्राम के माध्यम से जुड़ना चाहते हैं ये अपडेट्स आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो दोस्तों देख सकते हैं आपका ये ऑफिशियल साइट है, कोई फेक नहीं है। दिल्ली हाई कोर्ट लिंक यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों ये रहा। एडमिट कार्ड डाउन करने के लिए सिंपली आपको कुछ स्टेप को फॉलो करने होंगे। थोड़ा नीचे आएंगे तो आपको दिखा देते हैं आपको कुछ स्टेप कैसे फॉलो करने हैं। एप्लीकेशन नंबर फर्स्ट स्टेप को डालना होगा, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ में आपको यहाँ पर पहले दिन सेलेक्ट करने हैं, फिर मंथ सेलेक्ट करना है, उसके बाद दोस्तों ईयर सेलेक्ट करनी है। ठीक है, इसके बाद दिया गया दोस्तों पिन कोड। ये दोस्तों जो पिन कोड आपको लिख रहा है ये आपको यहाँ पर इस लाइन में फिल करना होगा जो आपको यहाँ पर दी गई है। इसके बाद दोस्तों सबमिट पर क्लिक करना है। क्लिक करते आपके सामने आपका एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, एडमिट कार्ड में जो ओपन डिटेल दी गई है आप जान लीजिए। एग्जांपल के तौर पे कैसे डिटेल दी जाएगी, आपको यहाँ पर दोस्तों फ़ोटो दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दूसरी डिटेल होगी एग्ज़ाम सेंटर की, टाइमिंग, डेट की, आपको सभी यहाँ पर शिफ्ट के माध्यम से बता दिया जाएगा कब कौन सी शिफ्ट में कब आपका टाइपिंग टेस्ट दिया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये सब पूरा प्रोसेस आपको बताया गया है। किसी माध्यम से अगर आपका यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड शो नहीं होता है, आपको यहाँ पर दोस्तों एरर देता है, ये इनवैलिड बताता है नीचे लाइन में, दोस्तों उसके लिए परेशान ना हो। जैसे आपका यहाँ पर 8 तारीख में यहाँ पर टाइमिंग दी गई है इसकी टाइपिंग टेस्ट की, तो आपका कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिसके टाइमिंग से टेस्ट के एडमिट कार्ड ओपन कर दिए जाते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं पहले से ही। और दोस्तों कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं उनके यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी नहीं हो पाते हैं, तो डेट के अनुसार ये एडमिट कार्ड अपडेट होते रहते हैं। तो आपका 8 तारीख से पहले पहले यानी 7 तारीख में, 6 तारीख में, 5 तारीख में ऐसे एडमिट कार्ड NT के द्वारा अपडेट कर दिए जाते हैं। तो दोस्तों इसके लिए परेशान ना हो आप। अगर किसी प्रकार से दोस्तों समस्या आपको आती है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, उसके लिए आपको हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आपको मैं दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये रही समस्या। अगर कुछ समस्या आपको आती है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में तो इनके यहाँ पर आप मेल भी कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी कॉल दिए गए हैं करने के लिए, आप यहाँ पर कॉल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो का प्रोसेस आपको बता दिया गया है, किस तरह आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, क्या टाइमिंग है, क्या डेट है, सभी चीज़ें आपको पॉइंट टू पॉइंट बता दी गई है। कुछ समस्या आपको आती है वीडियो के माध्यम से कमेंट कर सकते हैं
और आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है तो दोस्तों यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो डायरेक्टली इस पर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा नोटिफिकेशन का, वहाँ जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो टाइपिंग के अनुसार जो टाइमिंग होगा उसके हिसाब से अपनी तैयारी अच्छे से कर लें। जो टाइपिंग टेस्ट दिया गया है उसके हिसाब से स्पीड बना लें कि आपके पास बहुत कम टाइम है। दोस्तों अच्छे से टाइपिंग करें और अपने स्किल टेस्ट में सफल हो जाएँ। ठीक है दोस्तों, आपके लिए कामना आपके साथ में है। कोई समस्या आपको आए तो कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद ही करता हूं कि दोस्तों पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।